हिलते डुलते ये मैं क्या देख रही हूँ, एक चमकदार अंडा मेरा इंतजार कर रहा है। ये एक बार हिला, लाल रंग, ये 2 बार हिला और अब ये खुल गया। पीला अंडा, पीला अंडा, इस अंडे का रंग है पीला। हिलते डुलते ये मैं क्या देख रही हूँ, एक चमकदार हरा अंडा रंग। मेरा इंतजार कर रहा है। ये एक बार हिला, ये 2 बार हिला। ओह, ये तो लाल है। लाल अंडा, इस अंडे का रंग है लाल। हिलते डुलते ये मैं क्या देख रही हूँ, एक चमकदार अंडा मेरा इंतजार कर रहा है। ये एक बार हिला, नारंगी रंग, ये 2 बार हिला। ओ देखो, ये नीला है। नीला अंडा, बैंगनी इस रंग। अंडे का रंग है नीला। हिलते डुलते ये मैं क्या देख रही हूँ, एक चमकदार अंडा मेरा इंतजार कर रहा है। ये एक बार हिला, ये 2 बार हिला। वाह, अब ये हरा है। हरा अंडा, इस अंडे का रंग है हरा। हिलते डुलते ये मैं क्या देख रही हूँ, चलो चले हम। Wheels on the bus go round and round. देखो फार्म पे eggs, कितने सारे colorful eggs are found. Learning colors and numbers song, गए मिलकर हम। टॉडलर्स के लिए बॉल वीडियोस में है बहुत सारा दम। बेस्ट टॉय लर्निंग वीडियो से लर्न कलर्स मेरे यार, सीखे नंबर्स और कलर्स बढ़े हम हर बार। खेल खेल में सीखें सब, मस्ती है बेशुमार। 4 जादुई अंडे एक ही कतार में,